हेलो गाइस, वेलकम टू बेग फनी सन सचिन। ये देखिए गाइस, सचिन दोपहर सो के अभी उठा है। अभी कितना बजे हुआ है? दोपहर सोया था, अभी उठा है। अभी लगभग 5 ही बजने वाला है ना सचिन? क्या खाए उठ के? देखिए यही है, बिस्कुट खाए है और ये पानी भी। देखिए और अभी नींद में है क्या बेटा तुम? ये थोड़ा नींद में है, थोड़ा हैं? पानी पी ले हो, पियो अच्छे से पियो, छोटा बना दो हैं? पानी पियो ये गाइस। अच्छा, और ये दूसरी तरफ से का दादी चाय पी रही है। चाय पी रही है। हो गया बेटा? हाँ बिस्कुट खाए, फिनिश हो गया बिस्कुट तुम्हारा। कहाँ जाओगे अभी? ठीक है, कहाँ जाओगे सचिन? किधर जाओगे अभी? देखिए गाइस, चला गया है उसका आदू फ्रेंड को भेंट करने के लिए। देखिए गाइस, इधर आओ। ये देखिए, ये सचिन का ही है मुर्गी। ये सचिन का मम्मी, ये भी चाय पी रही है। वहाँ जाके बैठे हो ना तुम?